Hello friends, welcome to my YouTube channel Paramveer Sir's English Language again. In this video lecture, I am going to cover a common topic which is common to both the semi-English level and the higher level of Maharashtra State Board books. The topic name is Alchemy of Nature. So let's start with the video explanation of this lesson. Let's start with the explanation. We instinctively turn to outdoor activities as and nature as a way of relaxing and enhancing our well-being. Nature soothes and nurtures. Nature fulfills and motivates. Nature whispers and commands. Normally, the poet, or we can say the writer of this chapter, is trying to tell us that the nature is somewhat, we all are related with the natures. We all are being of a nature. हम नेचर से बने हुए हैं. हम कहीं ना कहीं किसी ना किसी नेचुरल इंस्टिंक्ट, यानी इंस्टिंक्टिवली का मतलब यहाँ पर क्या है, नेचुरल इंस्टिंक्ट, किसी ना किसी तरीके से हम नेचर को एडोर करते हैं, हम नेचर के लिए काम करते हैं, नेचर हमारे लिए काम करता है एज अ वे ऑफ रिलैक्सिंग एंड एनहेंसिंग आवर वेल बीइंग. हमारे हर एक दुख सुख में नेचर हमारा साथ देता है. आर यू लिसनिंग? When I do, it leaves me in complete awe. We have a hibiscus plant in our garden. Every fortnight, a flower blooms on it, big, bright, and tender. Through the day, it smiles with the sun and dances with the wind. But as evening approaches, it starts wilting. The morning after, it withers completely, and by evening, it falls and becomes one with the earth again. The flower comes to life only for a day, yet it does so in full splendor. What if we too lived our life, however short, to its fullest? A very deep paragraph is written over here which says, which is an example of our life through an hibiscus plant. मैं हिंदी में ऐसे समझाता हूँ. हिबिस्कस प्लांट यानी जासवंत का फूल एक दिन के लिए खिलता है, सुबेरे खिलता है, दिन भर नाचता है, खेलता है, धूप के साथ, हवाओं के साथ खेलता है, जूझता है, फिर शाम को वो मुरझा जाता है और गिर जाता है. फिर अगले दिन कोई दूसरा जासवंत का फूल यानी हिबिस्कस प्लांट खिलता है, फिर वो खिलता है, फिर दिन भर खेलता कूदता, लोगों को आकर्षण भी देता है क्योंकि वो कैसा होता है, उसके फीचर्स दिए हुए हैं, बिग, ब्राइट एंड टेंडर. एकदम ब्राइट होना, टेंडर, टेंडर का मतलब क्या होना, सॉफ्ट, सॉफ्ट होता है ना. सो इट प्लेज विथ द नेचर एंड स्टिल इट विथर्स. विथर्स यानी क्या, इट ड्राइज एंड गेट ड्राई एंड गेट डेड. तो वैसे ही हम भी हमारी लाइफ में, छोटी सी तो ज़िंदगी मिली है यार, छोटी सी ज़िंदगी में क्यों ना हम भी हमारी इस ज़िंदगी में हर वो काम करें, हर एक अच्छे तरीके से हर चीज़ का एन्जॉयमेंट ले, हर छोटी छोटी चीज़ों में एक खुशियाँ देखे, चिढ़े नहीं. ईगो, ये सब जो भावनाएं होती है, उन भावनाओं को निकाल फेंके और जितनी ज़िंदगी दी है, मिली है, जितनी ज़िंदगी हमें गॉड ने दी है, we should live our life to its fullest. We went to a rocky beach and saw the spread of the majestic ocean and the rocks alongside, carved, sculptured, and shaped by the water. Water is so gentle, rock so hard, yet as the water flows over it every day for years, the rock gives in. It takes the shape that the water commands. Our problems are so colossal and we are so small, yet if we persist. Deep paragraph says that the poet or the writer went on a rocky beach. उन्होंने वहाँ जाकर क्या देखा कि वहाँ पर ओशंस जो है, ओशन में पानी बह रहा था और पानी जो है वो लगातार पत्थरों से, वहाँ पर जो पत्थर पड़े हुए थे उससे टकरा कर जाए जा रहा था. रॉक्स कैसे थे? रॉक्स वेर अलोंगसाइड, कार्व्ड, स्कल्पचर्ड एंड शेप्ड बाय द वाटर. जिस डायरेक्शन में वाटर फ्लो हो रहा था, रॉक ने भी उसी डायरेक्शन या उसी का शेप जो है वो अकर कर लिया, यानी ले लिया था.
तो इससे हमें सीखने की क्या चीज़ मिलती है कि रॉक यानी पत्थर, सुनने में तो ये कितना बड़ा शब्द है पत्थर, रॉक सो हार्ड, और वाटर क्या है, इट इज़ सो जेंटल, यानी पानी और पत्थर की कोई तुलना ही नहीं कर सकते हैं, येट स्टिल इट टेक्स हु रॉक टेक्स द शेप ऑफ वाटर, जैसे ही पानी उसको चीरता हुआ जाता है वो समय के साथ साथ पानी के बहाव के शेप जो है वो ले लेता है। इससे हमें क्या सीखने को मिलता है कि हमारे लाइफ में हमारी प्रॉब्लम्स भी हमारे लिए इतनी बड़ी बड़ी होती है। आर प्रॉब्लम्स आर सो कोलोजल, कोलोजल यानी ह्यूज और मैसिव, बड़ी, बिग, ठीक है, हमारी प्रॉब्लम्स हमेशा बड़ी होती है और हम उससे हमेशा छोटे होते हैं, येट अगर हम उनसे लड़ने की शक्ति रखें तो। We saw a small bits of grass peeping through the small cracks in a concrete pavement. It left us thinking, however impossible things may look, there is always an opening. Next, the writer sees the concrete pavement. Concrete means cemented. Cemented pavement पे जहाँ पर प्लांट उगने की संभावना इम्पॉसिबल होती है, वहाँ पर भी समय के साथ साथ छोटे छोटे घास यानी स्मॉल बिट्स ऑफ ग्रास जो है वो पीप आउट यानी निकलने उनको दिखे। जैसे ही राइटर ने उसे देखा तो राइटर सोच में पड़ गए कि कितनी भी इम्पॉसिबल हो चीज़ दुनिया में, कितनी भी इम्पॉसिबल हो चीज़, लेकिन हर एक चीज़ की शुरुआत ज़रूर होती है। देयर इज़ ऑलवेज एन ओपनिंग। स्टूडेंट्स, यू मस्ट रिमेंबर दिस चैप्टर इज़ नथिंग बट अ कंपैरिजन ऑफ नेचर एंड द ह्यूमन लाइफ। नॉर्मल ह्यूमन लाइफ और नेचर के बीच में कितनी सिमिलैरिटी होती है, ये इस चैप्टर में, ये इस लेसन में हमें सीखने को मिल रहा है। मूविंग ऑन टू फर्दर, वी सॉ अ ट्री बेयर ऑफ ऑल लीव्स। बेयर ऑफ ऑल लीव्स यानी बिल्कुल नेकेड, ठीक है, न्यूड, इन द कोल्ड विंटर मंथ्स। वी थॉट इट्स चैप्टर वॉज ओवर। हमने क्या सोचा कि भैया इसका तो चैप्टर ख़त्म हो गया है, यानी अब ये पेड़ में जान रह ही नहीं गई है। But 3 months passed, springs set in, and the tree was back to its green majesty once again, full of leaves, flowers, birds and life. लेकिन जैसे ही कुछ समय बीता, 3 महीने बाद स्प्रिंग का सीज़न जो है वो आया और ट्री जो है, जो हमने पेड़ देखा था जो कि पूरा का पूरा गया था, हमको लगा था इसका चैप्टर तो भैया ख़त्म हो गया है, वो फिर से अपनी मैजेस्टिक ग्रीन मैजेस्टी में आ गया था। ग्रीन मैजेस्टी यानी उसकी जो ओरिजिनल पावर थी उसमें आ गया था। फुल ऑफ लीव्स, फिर से पूरे पत्ते, उसमें लाइफ, उसमें फूल, उसमें पंछियाँ, ये सब उड़ने लगी थी, ठीक है। वॉट इफ़ वी टू हैड द कन्विक्शन दैट हाउएवर डिफ़िकल्ट थिंग्स आर राइट नाउ, इट विल नॉट रिमेन सो फॉर एवर, रिमेंबर दिस टू शाल पास। क्या सीखने को मिलता है, हमें भी हमारे मन में एक भावना, एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग होनी चाहिए कि आज हमारे साथ जो भी बुरा हो रहा है या आज हमारे पास जो भी कठिनाइयाँ हैं वो सदा के लिए हमारे पास नहीं रहेगी, ये भी चले जाएगी। एक चीज़ ध्यान में रखना स्टूडेंट्स कि दुख के और बुरे बादल हमेशा के लिए नहीं होते हैं। देयर इज़ ऑलवेज एन ओपनिंग एंड दिस शाल टू पास। Let us look at the last paragraph of this lesson. We saw an army of ants lugging a fly which was at least 10 times the ant's size. The ant organized themselves around the fly, lifted it on frail feelers and carried it to quite a distance. क्या बोलते हैं राइटर कि हमने कुछ एंड्स यानी चींटियों का झुंड, चींटियों की आर्मी देखी जो कि एक मक्खी को, नॉर्मल फ्लाई को अपने कंधों पर, जो कि फ्लाई उनके वजन से 10 गुना ज़्यादा थी, अपने कंधों पर मिलकर ऑर्गेनाइज्ड होके उसको लेकर अपने फ्रेल फीलर्स पर। व्हाट डू यू मीन बाय फ्रेल फीलर्स? इट इज़ वीक लेग्स। चींटियों के पैर इतने नाजुक और उनके शरीर से 10 गुना ज़्यादा बड़ी वो मक्खी को वो लेकर जा रहे थे।
देयर टीम वर्क एंड प्रिजर्वेरेंस वॉज इम्प्रेसिव। लिटरली हम जब एकजुट हो जाते हैं तो हमारा जो टीम वर्क होता है और टीम वर्क की जो प्रिजर्वेरेंस, व्हाट डू यू मीन बाय प्रिजर्वेरेंस? हार्ड वर्क जो था उनका वो देखने लायक था। इट वॉज रियली इम्प्रेसिव। व्हाट इफ़ वी टू आर कंसिस्टेंट, ऑर्गेनाइज्ड एंड फोकस्ड। हमें ये सीखने को मिलता है कि हम भी क्यों ना हर एक काम के लिए, अपने लाइफ के हर एक आने वाले मोड़ के लिए तैयार रहे, कंसिस्टेंट रहे। कंसिस्टेंट का मतलब होता है नॉट टू डाई एटीट्यूड, नेवर गिव अप वाला एटीट्यूड रहे, फोकस्ड रहे, ऑर्गेनाइज्ड रहे। स्पाइडर्स वेब आर डेलिकेट येट वेरी स्ट्रॉन्ग। बहुत अच्छी बात बोली है। स्पाइडर्स वेब, जो मकड़ी का जाला होता है, वो भले ही हमारे लिए बहुत ही नाजुक होता है, एक उंगली लगाओ तो टूट जाता है, लेकिन उन लोगों के लिए, किनके लिए? स्पाइडर्स के लिए वो कितना स्ट्रॉन्ग होता है। अ रेनबो कलर्स द एंटायर स्काई, ऑयस्टर टेक इन अ ग्रेन ऑफ सैंड, दे ओपन अप विथ अ पर्ल। कितनी सुंदर बात है कि वो ऑयस्टर क्या करता है, एक रेत का दाना अपने अंदर लेता है और उसको कई साल तक अपने अंदर दबाए रखता है, और जब वो खुलता है तो उसके अंदर क्या होता है? एक पर्ल, एक हीरा होता है। तो कितनी सुंदर बात यहाँ पर बताई गई है। Innumerable stars shine across the infinite sky. Clouds take new shapes with every passing moment. The wind makes trees dance with unhindered passion. What do you mean by unhindered? Without disturbance. यानी जो हवा होती है और जो पेड़ होता है, दोनों में बहुत गुना फ़र्क होता है, लेकिन फिर भी जब हवाएं इकट्ठा होकर तेज़ी से चलती है तो झाड़ भी झूमने लग जाते हैं। ठीक है। वाटर विदाउट हिंट ऑफ ईगो चेंजेस इट्स फॉर्म अकॉर्डिंग टू द डिक्टेट्स ऑफ द सन एंड द wind. When we see a caterpillar turn into a butterfly, a flower turn into a fruit, we experience the alchemy of nature. We touch it and become gold ourselves. सुंदर सी बात से एंड किया गया है। क्या बोल रहे हैं कि हम जब भी नेचर को देखते हैं तो हमें कुछ ना कुछ सीखने को, हमें कुछ ना कुछ समझने को मिलता ज़रूर है। हमारी लाइफ बिल्कुल एक एल्केमी ऑफ नेचर के जैसी है। व्हाट डू वी अंडरस्टैंड बाय एल्केमी? इट इज़ द मैजिक। हमारी लाइफ बिल्कुल मैजिक है। आज जो हो रहा है या इस समय जो हमारे साथ हो रहा है वो अगले घड़ी पे हमारे साथ होगा कि नहीं, ये हमें खुद को भी नहीं पता होता है। वैसे ही नेचर में जो चीज़ अभी हो रही है वो कल होगी या नहीं होगी, ये किसी को पता नहीं होता है। वी एंड अप हियर learning that we should never lose our hopes, not only us the human beings, the nature also struggles each and every part of his or her life. This lesson is written by Raksha Bharadia. She explained the nature and connectivity of human beings very fulfillingly.